Hello and welcome to Pratham Test Prep. I'm Ashish Bhargav. Good morning to everyone. I hope you guys are doing well. So in this YouTube session, as we know that this YouTube session is very, very essential for everyone, like who's preparing for the UG entrance exam and CLAT exam and AILET exam. And overall, that makes you very aware if you read all the content, and it will it save you your time. And one more thing is that, like, I will be use Hindi and English as well, so that the maximum students having can reach it out. And one more thing is, like, the Hindu and current the Indian Express, two major newspaper which the covers all the news. So don't we think like baki newspaper bhi hame dekhni hai and all, aap Hindu do pe stick rahe, so that ki aapko isme 2 hours 3 hours consume karne ki zarurat nahi. Hardly this YouTube session will almost take like 35 to 45 minutes. So look it very carefully, read out the content ki aapke isme kya kya cheeze hain. There's some kind of jargon it has been used in the newspaper, so I will make it explain in a simple lucid language so that you will easily understand ki that how you need to look it very carefully. And you have to do such thing in a such a way that you will be able to solve the questions that will be asked to you, that will ask in your exam. So this class, this YouTube session is every day, is from Monday to Friday from 11:30 a.m. So here, greeting of the day is that questions, we have started questions of the day. Just a second. So we have started questions of the day. So in this class, basically in the every class, we discuss about 3 to 5 questions in end of the YouTube live session, so that the students will be very comfortable that whether they are able to solve the questions or not. Might be initially, once you will start to solve the questions, you will got to know that there are around, might be 3 out of 3 questions would be incorrect, might be 1 would be correct. But later on, gradually, you will got to know that there are lots of questions that will used to ask in your exam. You are capable enough to solve the questions. But don't we think like if after one day of watching YouTube session, one day of the class, that would be enough for the every students. Make sure that the, if you are constantly watching it out, might be the some students who are in the school, might be somewhere somewhere in the but might make sure that at the end of the day, like once you restart from the school, then start to watch this class, so that the you will be very comfortable and we got to know that what exactly should be the context. So if the daily, if you are watching this, so it might be the some certain kind of information is getting in your mind, so you will be very comfortable to solve such kind of questions. So make sure that at the end of the YouTube session, 3 to 5 questions I will be asked, and that will be very essential for the every students. So further moving, so we must all suffer from one of the two pains, the pain of discipline, the pain of regret. The difference is discipline we owns and while regret we turns. So don't be think jab aapka selection nahi ho, don't be think yaar maine bahut mehnat ki thi nahi hua. So you have two times of thing, regret and discipline. Discipline might be you have to avoid lots of things, distractions hongi and all, but it makes you very like, you know, it makes you very strong, so that you will face such kind of things. So education is the most powerful weapon which you can use to change the world. And the next one is capacity to learn is gift and ability to learn is a skill. The willingness to learn is a choice. So here the first news, Rajnath begins 3-day visit to Mongolia today. So in this context, what you exactly need to understand, ki like where is Mongolia? And what exactly you need to understand, you need to understand the first thing, like where is Mongolia. Second, you need to understand like where is the capital of Mongolia. Third, where is the currency of Mongolia, and the president name. Wherever the prime minister of India visit, where the prime minister of India visit, or wherever the defense minister visits, you have to understand and keep an eye, because it's a 6 days visit of Mongolia. So
you have to understand four things. First, Mongolia, where is Mongolia? What is exactly is the location? We will discuss in the map also. Capital uski kahan pe hai, currency kahan hai, president kaun sa hai. Because aap dekhenge ki in the CLAT questions, they will focusing more on like the capital, currency, president, not too much deep, right? So India and Mongolia share a strategic partnership with the defense being a key pillar. So as we can see in this news here it is mentioned India and Mongolia share a strategic partnership. Strategic partnership, which means what exactly terms? Strategic partnership. Wherever the term is strategic partnership used, which means that we can say, which means that in the mutual cooperation. What does it mean that mutual cooperation? Mutual cooperation, which means that we can simply in lucid language we can understand like mutual cooperation, which means that one country is dependency on others, another country dependency on you. So simply we can say that the one mutual partnership, we can say the strategic partnership, right? So here is a president name is as we can see, president name is Ukhanagya Khurshekh, also referred at Khurshekh Ukhana, is the sixth and current president of Mongolia, beginning his term from June 25th, 2021. So here we can see in the map, so in map we can easily see that here the part of China is here, China, and here it is Mongolia. So we can simply say as we can see it here, like China, Mongolia is the northern part of the China. So in short, if your exam, they will ask to you like Mongolia is located in which part of the China. So simply we can see the northern part of China. Here is we can see the India. So India ki bhi northern part mein hamara establish karta hai. So we have to look it very carefully, like the currency is Ulaanbaatar, also spelled as Ulaanbaatar formerly or Urga, the capital city of and largest city of Mongolia. So 1 INR jo hoga hamara MNT, which means that we can say Mongolian Tugrik, MNT is the currency of Mongolia, and Ulaanbaatar is the capital of Mongolia. So Ulaanbaatar is the capital of Mongolia. Where is the location? It's northern part of China, as we can see in the map. Is that map ke aapka ye northern part mein hai, China ke northern part mein establish karta hai ye. India se pucha unhone the India kis part mein hai, ye mara northern part mein hai. Because the north, here is the southern part. Southern part is here and east and west. So MNT is a Mongolian Tugrik, is a currency code of Tugruk, which also goes to be a Togrog or Tugrik. So there are two name is mentioning here, Togrog and Tugrik also. So make sure like Togrog and Tugrik is a two name also. But we can say in simple, we can say MNT. MNT is Mongolian Tugrik. Mongolian Tugrik is the currency of Mongolia. Further moving. India and Mongolia relation. So India and Mongolia relation is that we can simply say India and Mongolia relation is, so India and Mongolia have the interact through Buddhism throughout the history. And what are the diplomatic relation? India, the first country outside the former Soviet bloc of the nation to open diplomatic relations with Mongolia in 1955, as we can see it here, 1955, has a strategic partnership. The word is used here, strategic partnership, as we can see in the newspaper also. Strategic partnership, which means that is a relationship between two commercial enterprises, that is the term we use as a strategic partnership. So in simple we can say, which means that is a the one country dependency on other, that we can say that is a and other one dependent on the first one, that in simple and lucid language we can say it's a commercial enterprises. So that means that a strategic partnership.
2015, Mongolia witnessed the first ever visit by the Prime Minister of India as a part of India ActEast policy. And what exactly the ActEast policy is? ActEast policy, which means that India ActEast policy is a diplomatic initiative to promote economic, strategic and cultural relations with the vast Asia-Pacific region in different level. It considered as a modern version of LUKEAST policy. The LUKEAST policy was launched, kisne ko launch kiya tha? 1991 mein launch kiya tha, Prime Minister P.V. Narasimha Rao ne launch kiya tha. Focus of LUKEAST policy, which means was to shift the country's trading focus with the west, from the west to the neighbors and booming Southeast Asian country. So ActEast policy was launched by East Asia Summit in Myanmar in November 2014. Under the ActEast policy, the government is relying on the three C's. Three C's, which means we will share the culture also, connectivity also, and commerce also. Three C's you need to keep in mind. So culture, connectivity, and commerce to develop better relation with ASEAN nation. ASEAN nation ke saath hum better establish karne ke liye humne LUKEAST policy ko, humne ActEast policy ko follow kiya tha. So 2014 the name has been changed and that now will be LUKEAST policy. So there is no difference. Ye 1991 mein humne use kiya tha ActEast policy ko. Kyun kiya tha humne use? Because the reason hum promote karna chahte the economic, strategic, cultural relations ko kis side mein? एशिया पैसिफिक रीजन में डिफरेंट लेवल्स पे. किसने लॉन्च किया था? पीवी नरसिम्हा राव ने किया था. कब किया था? 1991 में किया था. एंड दैट 1991 एज वी कैन सी दैट वाज द एलपीजी रिफॉर्म्स इन दैट टाइम इन आर इंडियन इकोनॉमी व्हिच इज लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन वाज अकर बिकॉज आर कंट्री वाज अ मिक्सड इकॉनमी, नॉट क्लोज्ड इकॉनमी. क्लोज्ड इकॉनमी थी हमारी कंट्री की और हमारे कंट्री का फॉरेक्स रिजर्व बहुत कम हो गया था. तो उस टाइम में जो हमने क्या किया था, हम गए थे IMF और वर्ल्ड बैंक के पास लोन लेने के लिए. हमारे पास इतना पैसा नहीं था, 7 days का फॉरेक्स रिजर्व बचा हुआ था हमारे पास कंट्री के. फॉरेक्स रिजर्व का मतलब होता है आपका जो RBI की एक तिजोरी होती है, उसे आम भाषा में कहते हैं तिजोरी होती है. तिजोरी मतलब जैसे हम घर में तिजोरी रखते हैं अपने पैसे को सेव रखने के लिए, उस टाइप की RBI के पास भी एक तिजोरी होती है जिसे हम कहते हैं फॉरेक्स रिजर्व. सो फॉरेक्स रिजर्व इज नथिंग बट वी कैन सी फॉरेक्स रिजर्व में आपका क्या होता है कि आपके एक तरह से कंट्री की करेंसीज होती है, जिसमें कि अभी एट प्रेजेंट हमारे पास है वो 350 करोड़ रुपीज़ आपको मैंडेटरी होती है कि आपको रखनी होती है इसमें. तो यहाँ पे ActEast पॉलिसी हमने LPG रिफॉर्म से क्यों किया था? वर्ल्ड बैंक ने कहा आपको इकॉनमी खोलनी होगी. तब जब भी आप देखेंगे 1991 के पहले जो आपके कारें और बाकी बसेस दिखेंगे सारी इंडियन कंपनी की होती थी. 1991 के बाद आपको बाहर की कंपनी आनी शुरू हो गई थी इंडिया में. हमारी ओपन इकॉनमी हो गई थी, मतलब मिक्सड इकॉनमी को हमने एक्सेप्ट किया था. इससे पहले हमारे क्लोज्ड इकॉनमी थी. इट मीन्स मिक्सड इकॉनमी का मतलब टोटली ओपन भी नहीं है हमारा, टोटली क्लोज भी नहीं है, बीच का रास्ता हमने लिया था. ठीक है, तो 1991 के बाद इकॉनमी हमारी खुल गई, बाकी कंट्रीज जितने भी थे. और फिर हमारे इंडियन मार्केट में आप देखेंगे द इंडियन मार्केट वाज फ्लडेड ऑन दैट टाइम, वाज लाइक मर्सिडीज की कारें, BMW की कारें आपको दिखनी यहाँ पे शुरू हो जाएंगी. 1991 की पहले आपको इंडिया में आपको हमेशा आपको टाटा की गाड़ी दिखेंगी जो इंडियन ब्रांड की होती थी, वही दिखती थी बिकॉज ऑफ LPG रिफॉर्म्स. समहाउ इसके आपके NCERT में आपने देखी होगी, इसके आपके प्रोस भी हैं कॉन्स भी हैं. फर्दर मूविंग, सो इंटरनेशनल रिलेशन में आपने देखा होगा कि मंगोलिया के साथ हमारा कैसा रिलेशन है. तो इन शॉर्ट वी कैन सी लाइक मंगोलिया हैज़ पब्लिकली रिट्रेटेड सपोर्ट फॉर इंडिया मेंबरशिप एंड परमानेंट सीट टू द एक्सपैंडेड UNSC यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल. सिक्योरिटी काउंसिल में जो परमानेंट मेंबर्स हैं उनको वीटो पावर दी गई हुई है. वीटो पावर का मतलब होता है अगर एक कंट्री पर आप अटैक करोगे सारे कंट्री आपके साथ मिलकर लड़ेंगी. ठीक है, so India has played an important role in getting Mongolia membership to key international forums UN despite strong opposition from China and Taiwan. India also championed the inclusion of Mongolia non-aligned movement ठीक है, NAM जिसे हमारे जो है वो PM जो थे हमारे former Prime Minister जवाहरलाल नेहरू ने जो लॉन्च की थी. सो यहाँ पे 1972 में UN के साथ रिजोल्यूशन हुआ हमारा. इंडिया इज अ मेंबर वेयर एज मंगोलिया इज एन ऑब्जर्वर स्टेट इन शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन. अब आपके पास यहाँ पे दो टर्म आ गया, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है? अदर फोरम जहाँ पे कि बोथ द कंट्रीज आर मेंबर्स लाइक एशिया यूरोप मीटिंग, ASEM, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन और यहाँ पे SCO. तो वी हैव टू अंडरस्टैंड कि SCO क्या होता है, शंघाई कोऑपरेशन क्या होता है हमारा, शंघाई कोऑपरेशन में क्या यूजफुल चीज़ें हैं हमारे पास, यू विल डिस्कस नाउ. तो यहाँ पे ActEast पॉलिसी भी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. शंघाई कोऑपरेशन का मतलब होता है परमानेंट होता है, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं ये.
intergovernmental organization, which means that in simple we can see intergovernmental organizations, which means that we can say is an IGO, is an organization composed primarily of sovereign states or the intergovernmental organizations, IGO established by the treaty or other agreement that act as a charter creating the groups. Example include the United Nations, World Bank or the European Union. So in short we can say the SCO hamara hai, Shanghai Cooperation Organizations, is an intergovernmental organization. Intergovernmental which means ये प्राइमरली सोवरिन स्टेट्स होते हैं, मतलब जहाँ पे मेंबर स्टेट्स हैं, मतलब वन अलोन कैन नॉट डू, सोवरिन स्टेट्स हैं और अदर इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ हैं, तो वो हम क्या कहेंगे उसे हम आई जी ओ, विच मीन्स इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन आर इस्टेब्लिश बाई ट्रीटी और अदर अग्रीमेंट दैट एक्ट एज अ चार्टर, चार्टर विच मीन्स रूल ऑफ लॉ एंड समथिंग, विच मीन्स वी आर नॉट बाउंड टू फॉलो बट समहाउ द वॉचिंग कमेटी विल लुक इट वेरी केयरफुली वट एग्जैक्टली यू आर डूइंग. So charter creating the group, example include the United Nations, World Bank or European Union. The Eurasian political, economic and military organizations aiming to maintain peace, security and stability in the region. It was created in 2001. So SCO was in force in 2001 mein banaya gaya tha ise. SCO charter was signed 2002 mein kiya gaya and entered into force in 2003. Prior to creation of SCO in 2001, Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia and Tajikistan were members of the Shanghai Five. सो उसके बाद देखते हैं कि इंडिया मेंबर है इसका. यस, इंडिया इज मेंबर ऑफ SCO. इंडिया और पाकिस्तान बिकेम मेंबर इन 2017. मेक श्योर इंडिया एंड पाकिस्तान एट द टाइम ऑफ एस्टैब्लिशमेंट, वी कैन नॉट से इंडिया वाज अ मेंबर, बट 2017. सो इंडिया एंड पाकिस्तान बिकेम मेंबर इन 2017. 17 अक्टूबर 2021 इट वाज अनाउंस ईरान वुड बिकम अ फुल मेंबर ऑफ SCO. ऑब्जेक्टिव क्या है, वट आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एस्टैब्लिशिंग SCO? स्ट्रेंथनिंग म्यूचुअल ट्रस्ट एंड नेबरलेस नेबरलेंस अमंग द मेंबर स्टेट, मतलब नेबरहुड हम आपस में दिखाएंगे भाईचारा. वी विल स्प्रेड द फ्रेटर्निटी एज वेल, दैट वॉज द मेन ऑब्जेक्टिव. सो मेंबरशिप कौन कौन से हमारे पास, कजकिस्तान, चाइना, किर्गिस्तान, रशिया, तजकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, इंडिया, पाकिस्तान एंड ईरान. सो हाउ यू विल लर्न दिस, समटाइम्स इन योर एग्जाम दे विल आस्क इन द MCQ फॉर्मैट विच वन इज नॉट अ मेंबर ऑफ SCO. तो हाउ यू विल लर्न दिस, सिंपल ट्रिक टू लर्न दिस वन, ट्रक ट्रक विच मीन्स दैट डबल की आपको याद रखनी है. तजकिस्तान, टी स्टैंड फॉर तजकिस्तान, रशिया, उज़्बेकिस्तान, चाइना, कजकिस्तान एंड किर्गिस्तान. नाउ हियर इज 1, 2, 3, 4, 5, 6, देयर आर 3 रिमेनिंग कंट्रीज IIP, उसको लर्न करते हैं. आई स्टैंड फॉर इंडिया, आई स्टैंड फॉर ईरान एंड पी स्टैंड फॉर पाकिस्तान. सो ये 3 क्यों है बाद में, 2017 में यहाँ पे पाकिस्तान और इंडिया बिकेम द पार्ट ऑफ SCO, शंघाई कोऑपरेशन. So further moving, here we can see in the map again. So Mongolia, ये is a part of the northern part. Here is the Mongolia. China के किस part में है आपका, northern part में. So make sure if the statement would be Mongolia established in the eastern part of China, the answer would be incorrect. This is the northern part of China. Here is Mongolia. And Russia के ये किस part में है, ये रशिया के किस पार्ट में है, रशिया किस पार्ट, रशिया यहाँ पे है तो रशिया किस पार्ट में होगा हमारा, ये ऑब्वियस साउदर्न पार्ट में होगा रशिया के. नेक्स्ट वन ईयर नेहरू ट्रॉफी हैट्रिक फॉर क्लब. नेहरू ट्रॉफी क्या होता है, नेहरू ट्रॉफी बेसिकली एक बोट रेसिंग होती है, लाइक महादेवी कलकट्टी. महादेवी कलकट्टी क्या होता है, ये हमारा केरला में एक बोट रेसिंग टाइप से होती है. एंड बोट रेसिंग में क्या होता है कि आपको इसमें नेहरू ट्रॉफी दी जाती है. So sometimes they will ask you Nehru Trophy is related to which one. So यहाँ पे हम देखेंगे Nehru Trophy के क्या uses हैं, इस article में क्या चीज़ें दी हुई हैं. तो in short Nehru Trophy is a boat race in popular Vallamkali. Vallamkali means जिसको southern language में Vallamkali कहते हैं, boat race held in the Punnamada Lake near Alappuzha, Kerala, in second Saturday in August every year. कब होती है ये, August के second Saturday में होती है. Date fixed नहीं है इसकी, August के second Saturday में होती है. मोस्ट पॉपुलर इवेंट ऑफ रेस इज अ कॉम्पिटिशन ऑफ चुंदन वालम्स, मतलब स्नेक बोट्स होती है. स्नेक बोट्स मतलब आगे ऐसे ना रूट्स ही बनी होगी इसकी, ऐसे इस टाइप से, ठीक है. तो हैंस द रेस इज ऑल्सो नॉन एज स्नेक बोट रेस इन इंग्लिश. अदर कैटेगरी ऑफ बोट्स सच एज चुल्लम वालम, इडुकुत्ती वालम, ओदी वालम ऑल्सो इज पार्टिसिपेट इन दिस कॉम्पिटिशन. सो इट ऑर्गनाइज इन नेहरू ट्रॉफी बोट रेस सोसाइटी अंडर द गाइडेंस ऑफ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की गाइडेंस में होती है. एंड इसमें आप देखेंगे ये जो हमारा नियरेस्ट लेक है हमारा वेम्बनाथ. Vembanad is the longest lake in India, which spans several districts in Kerala. It is also known as Punnamada Lake in Kuttad and Kochi Lake in Kochi. Kochi, which means it is located in Kerala.
Pangong So is all there was also, but Vembanad is the longest lake in India. Vembanad is the longest lake in India. Vembanad, where it is located? It is located in the part of Kerala. Here the third article is rain hits Telangana cotton growers. So we have to look it very carefully in this article. Like what is the uses of cotton? Kya kya hame is article mein dekhni hai? So we have to think about like what is the rainfall required for the growing of cotton. Second, we have to understand like what is the implications. Third one, we have to understand like is there any cotton commission and what is the uses of this. And the fourth one, we have to understand like jo cotton ke plants hote hain uske liye temperature kitni chahiye and what is the temperature required for the cotton plants. So mainly, and what exactly the role of BT cotton, which means that in short we can see genetically modified cotton, and this will help you out like in that context you need to look it very carefully. If there is any article is in the newspaper, so you have to look it very carefully so that you will get an idea and a fair idea the right kind of questions in your exam and what you need to solve it in a such a way so that in an examination if there is some certain questions that are based on the cotton growers and cotton, so you will be able to solve the questions. So I will be use both the language so that the students who is from the like English medium and the students who is from the English Hindi medium also will able to understand what the things is. So in this article we got to know like what is the status of cotton in India. So cotton is an important fiber in cash crops, which means that in simple we can say cash crops, which means in short we can say cash crop, which means we easily get cash through this crop if we sell it. So cotton is an important fiber and cash crop which plays a dominant role in the industrial and agriculture economy of India. India is the largest producer of cotton in the world. India is the largest producer of cotton in the world and third largest exporter. So it is also largest consumer also. Which means that means hum sabse zyada usse grow bhi karte hain, consume bhi karte hain. The pre-resistance genetically modified GM at both cotton hybrid have captured the India market over 95% area under cotton since their introduction to 2005. GM crops क्या होते हैं, इसमें आपका जो pollutants होते हैं, sorry, इसमें जो pesticides होते हैं. So in short we can say the uses of pesticides will no more impact. GM का मतलब genetically modified होता है, ये क्या होता है मैं उसको देखेंगे अभी, genetically modified का मतलब क्या होता है. India produce करता है 6 million tons of cotton every year, which is about 23% of the world cotton. So India produce about 51% total organic cotton producing in the world. 51% ऑर्गेनिक करते हैं. ऑर्गेनिक मतलब इसमें हम पेस्टिसाइड्स का हम यूज़ नहीं करते. सो इंडिया प्रोड्यूस ऑलमोस्ट 51% ऑफ टोटल ऑर्गेनिक कॉटन प्रोडक्शन ऑफ द वर्ल्ड. सबसे पहले समझते हैं कि जीएम क्रॉप्स हमारा क्या होता है. व्हाट इज जीएम क्रॉप्स? सो जीएम क्रॉप्स का मतलब क्या होता है? क्रॉप विच हैज जीन आर्टिफिशियली फ्रॉम अनदर स्पीशीज इवन अनरिलेटेड टू गिव सम डिजायर्ड प्रॉपर्टीज. जीएम क्रॉप्स आर मोस्टली ईदर पेस्ट रेसिस्टेंट और हर्बिसाइड टॉलरेंट. राइट, पेस्ट रेजिस्टेंट मतलब इसका पेस्ट के ऊपर कोई भी इसका इफेक्ट नहीं होता है इसकी मतलब. और इसमें क्या होता है कि डिजायरेबल जो भी आपको चाहिए होगा, जैसे आपने देखा होगा कि आपके जो ब्रिंजल्स होते हैं, बीटी ब्रिंजल्स, उसके ऊपर बहुत सारे एग्जाम आए थे. बहुत मतलब जो एक ब्रिंजल की साइज़ होती है उससे बड़े साइज़ का हमने क्या किया था, उसमें ग्रो करी थी हमने इसमें. तो इसमें ये हमारा क्या होता है, इसे हम जीएम क्रॉप्स कहते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड होता है. So are there other GM crops in India? No, the government has not approved commercial cultivation of the other GM crops. So efforts are then made of the brinjal and mustard. So we have brinjal and mustard ke liye humne GM crops ke liye humne use kiya. Isse kya hota hai, jo aapke organic farming hoti hai wo acche se nahi ho pati hai. Jo aapke farmers hain kahin na kahin uski productions bahut zyada karne ki koshish karenge. Isse jo hamari jo soil hoti hai, soil ki if you look it like soil ke andar aapka hota hai ek part humus.
एंड दैट ह्यूमस विल बी इफेक्टेड. ह्यूमस क्या होता है, इट गिव्स लाइक काइंड ऑफ वी कैन से जो सोइल की आपकी फर्टिलाइजेशन पावर होती है वो उसको इंक्रीज करता है. तो आपने अगर ज़्यादा इसमें पेस्टिसाइड्स यूज़ किए तो आपको कहीं ना कहीं पेस्टिसाइड से बहुत नुकसान होते हैं. द फर्स्ट जी एम क्रॉप वराइटी अप्रूव्ड फॉर कमर्शलाइजेशन इज बी टी कॉटन. ठीक है, बॉलीगार्ड वन विच प्रोवाइड इम्यूनिटी अगेंस्ट द पिंक ब्लू वर्म एंड डेवलप्ड बाई मोनसेंटो वॉज गिवन गो अहेड इन 2002. Monsanto released Bolgard second 2006. India has become the world largest producer of cotton partly due to BT cotton. BT cotton की वजह से हम इंडिया के हम पूरे वर्ल्ड के सबसे लार्जेस्ट प्रोडक्शंस करते हैं, which amounts over 90% of total cotton acreage in the country. So United States is the third largest producer of cotton after India and China. So producer कौन है? United States यहाँ पे third largest producer है, India and China. India is having the first position. इंडिया की पोजीशन कौन सी है? हमारी फर्स्ट पोजीशन है, इंडिया की पोजीशन फर्स्ट है. एंड चाइना की हमारी कौन सी है? चाइना की हमारी सेकंड पोजीशन है. एंड थर्ड वन इज़ यूएसए. सो ये हमारा कॉटन है क्या? खरीफ क्रॉप से रिक्वायर 6 to 8 months होती है मैच्योर के होने के लिए. ड्रॉट क्या चाहिए? रेसिस्टेंट क्रॉप आइडियल फॉर एरिड क्लाइमेट होती है. ऑक्यूपाई 2.1% ऑफ वर्ल्ड एरेबल लैंड. मीट्स वी कैन से 27% ऑफ वर्ल्ड टेक्सटाइल नीड. टेम्परेचर कितनी नीड होती है इसकी? 21 to 30 degrees. रेनफॉल 50 to 100 सेंटीग्रेड चाहिए यहाँ पे. टॉप कॉटन प्रोड्यूसिंग कंट्री इंडिया हैविंग फर्स्ट पोजिशन, सेकेंड चाइना एंड थर्ड. फोर्थ नो नीड टू रिमेंबर इट बिकॉज द रीज़न कई बार आपके एग्जाम पूछेंगे कि सेकेंड लार्जेस्ट कॉटन प्रोड्यूसिंग कंट्री है चाइना, फर्स्ट वन कौन सा होगा? आपका इंडिया होगा. एंड थर्ड वन वी कैन से द चाइना. अगर मैं स्टेट्स की बात करूँ इंडियन स्टेट्स, तो वी कैन से गुजरात हैविंग द फर्स्ट पोजीशन, महाराष्ट्र हैविंग सेकंड पोजीशन, तेलंगाना इज द थर्ड वन, आंध्रा इज द फोर्थ वन, एंड राजस्थान इज द नेक्स्ट वन. सो थर्ड थ्री नीड टू रिकॉल इज गुजरात, महाराष्ट्र एंड टी. कैसे याद रखेंगे? GMT. तो GMT सर ये आपको पता होगा, तो GMT आप ऐसे याद रखेंगे. ग्रीनवीज मीन टाइम से आप याद रख सकते हैं इसे सीक्वेंस को. सो गुजरात, महाराष्ट्र एंड तेलंगाना. So though here is an additional information is also mentioned here, like four cultivated species of cotton like Gossypium, Arabium, no need to recall, but it has already mentioned here. Hybrid cotton kya hota hai? Cotton made by crossing two parent strains that have different genetic characters. Hybrid are often spontaneously and randomly created in the nature that when open pollinated plants. Pollination which means that जो आपका जहाँ से flowers की होती हैं, flowers की आपकी reproductions होती है. ठीक है, एंथर एंड स्टिग्मा. सो हमारा एंथर जो हमारा स्टिग्मा यहाँ पे होती है पोलन ग्रेन, विट मीन्स दैट दैट पार्ट वॉज स्टिक फ्रॉम वन टू अनदर प्लांट्स. सो पोलिनेशन प्लांट्स नेचुरली क्रॉस पोलिनेट विच अदर रिलेटेड वराइटीज. सो बीटी कॉटन इज जनरली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म और जेनेटिकली मॉडिफाइड पेस्ट रेसिस्टेंट वराइटी. ऑफ पेस्ट रेसिस्टेंट मतलब विच मीन्स दैट पेस्ट की जरूरत नहीं होती रेसिस्टेंट करने के लिए, वो अग्री होता है. CCI एस्टैब्लिश की गई थी, कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया. सो इसके काम किया है CCI वॉज एस्टैब्लिश 1970. In 1970 में इस्टैब्लिश किया गया इसको. अंडर द एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग इन कंपनीज एक्ट 1956. हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है इसके? बेलापुर में, नवी मुंबई में. रोल क्या, काम, व्हाट इज द वर्क ऑफ CCI? टू अंडरटेक प्राइस सपोर्ट ऑपरेशन व्हेनेवर द मार्केट प्राइस ऑफ कॉटन फॉल बिलो द मिनिमम सपोर्ट प्राइस अनाउंस बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. मिनिमम सपोर्ट प्राइस इज नथिंग, मिनिमम सपोर्ट प्राइस इज अलाउंग 22 क्रॉप्स बिफोर सोइंग सीजन. तो 22 क्रॉप्स पे एट प्रेजेंट मिनिस्ट्री ऑफ मिनिमम सपोर्ट प्राइस होती है. अगर उससे नीचे आप मिनिमम सपोर्ट प्राइस का मतलब होता है कि ये प्राइस से नीचे में आपको किसान को नहीं बेचनी है कोई भी अनाज को. और इसके लिए आपने देखा होगा कि APMCs मंडीज होती हैं. APMCs में आपने फार्म बॉल में बिल के टाइम में देखा होगा APMC इज नथिंग बट वी कैन से मंडी जो होती है आपकी. आम इसको हम क्या कहते हैं? ए स्टैंड फॉर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट मार्केट कमेटी. ठीक है, जो आपको FCI होती है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया. फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया क्या करती है? वो आपके जो किसानों की अनाज होती है उससे वो लेती हैं और उसके बाद आपके PDS सिस्टम में देती हैं उसे. PDS सिस्टम क्या होता है? पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम. आपने देखा होगा कि राशन का सामान हमें मिलता है, राशन का, जिसमें 2 रुपीज़ KG, 3 रुपीज़ KG मिनिमम हमें चावल और गेहूँ मिलती है उसमें. तो ये आपका PDS सिस्टम के थ्रू मिलता है. वो कहाँ का होता है? किसानों का ही पैसा होता है. मिनिमम सपोर्ट प्राइस मतलब अगर सरकार ने ये अनाउंस कर रखी है कि हमें इस अनाज पर आपके थोड़ा, आपने व्हीट है आपका, गेहूँ है आपका, व्हीट पर आपको हम 24 रुपीज़ per kg देंगे. वीट पे आपको 24 रुपीज़ per kg देंगे, विच मीन्स दैट FCI आपको मार्केट प्राइस जो भी उस टाइम है 20 रुपीज़ हो या 90 रुपीज़ हो, FCI आपको फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो है आपका, वो आपको 24 रुपीज़ देगी. और वो आपसे प्रोक्योर करती है, प्रोक्योर मतलब आपसे खरीदना, प्रोक्योर करके क्या करती है? PDS सिस्टम जो हमारा होता है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम,
ठीक है, इसमें पीडीएस सिस्टम के थ्रू आपके वहाँ तक आपके गांव में देखे होंगे, आपने पंचायती राज सिस्टम में आपने देखी होंगी कि वहाँ पे गांव में आपको जो हमारा राशन कार्ड होता है, राशन कार्ड होता है मेनली आपका, यूजुअली जो बीपीएल कार्ड वाले होते हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन वाले, उनको आपको यहाँ पे चावल गेहूँ और बहुत सारी चीज़ें दी जाती थी, इसलिए आपने देखा होगा ये चेन हमारा ऐसे चलता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस का। कॉटन रिसर्च में देखते हैं, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ कॉटन रिसर्च हमारा कैंपस है नागपुर में, महाराष्ट्र राज्य सिरसा और हरियाणा स्टेट में है। ये एक सेंट्रल इंस्टीट्यूट एस्टैब्लिश करती है इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च ICAR एंड ICAR सेंट्रल इंस्टीट्यूट फॉर रिसर्च ऑन कॉटन टेक्नोलॉजी सिचुएटेड इन मुंबई। थर्ड वन इज अ लॉर्ड ऑफ स्टेक फॉर इंडिया बांग्लादेश टाइज। इसमें देखते हैं इंडिया बांग्लादेश टाई में क्या हमारा कैसा रिलेशन था इंडिया बांग्लादेश, ये आप मैप में देख सकते हैं, यहाँ पे ये पार्ट ऑफ इंडिया यहाँ पे है और यहाँ पे किस साइड बांग्लादेश होगा, ईस्टर्न पार्ट में यहाँ पे होगा हमारा एस्टैब्लिश। तो देखते हैं इसके साथ इस आर्टिकल हमें क्या चीज़ें हमें अच्छे से देखनी है। सो इंडिया बांग्लादेश के रिलेशन में हमें ये देखनी है कि इंडिया वॉज वन ऑफ द फर्स्ट कंट्री टू रिकोगनाइज बांग्लादेश एस्टैब्लिश डिप्लोमेटिक रिलेशन इमीडिएटली आफ्टर इंडिपेंडेंस इन दिसंबर 1971। डिफेंस कॉपरेशन में क्या है हमारा, वेरियस ज्वाइंट एक्सरसाइज ऑफ आर्मी की हुई है, आर्मी की हुई है जिसे हम कहते हैं एक्सरसाइज संप्रीति, जबकि एग्जाम में भी पूछा गया था। सो एक्सरसाइज संप्रीति वॉज वेरियस एक्सरसाइज ऑफ आर्मी इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, नेवी हुआ था, नेवी का एक्सरसाइज हम कहते हैं एक्सरसाइज मिलन मतलब मीटिंग काइंड ऑफ। सो एक्सरसाइज मिलन टेक्स प्लेस बिटवीन टू कंट्रीज। बॉर्डर मैनेजमेंट के लिए इंडिया और बांग्लादेश शेयर करता है 4906 किलोमीटर बॉर्डर, विच इज लॉन्गेस्ट लैंड बाउंड्री दैट इंडिया। भारत का अगर देखें हम, अगर इंडिया का बाउंड्री सबसे ज़्यादा किसी कंट्री के साथ है तो हमारा कौन सा है, बांग्लादेश है। क्यों है कोई कमेंट सेक्शन बताओ क्यों है, रीज़न सिंपल सा है, जो आपका बांग्लादेश है वो दैट इज़ अ पार्ट ऑफ वेस्टर्न बंगाल अर्लियर, जब और बाद में आपने देखा होगा जो ईस्ट बंगाल था। कभी आपने जाने की कोशिश करिए कि वेस्ट बंगाल वेस्ट में नहीं है, फिर उसे वेस्ट क्यों कहते हैं, बिकॉज बंगाल को टू पार्ट में डिवाइड किया गया था, दैट वाज अ वेस्ट बंगाल एंड ईस्ट बंगाल। तो ईस्ट बंगाल जो हमारा एट प्रेजेंट कहाँ पे है, पाकिस्तान का एरिया हमारा ईस्ट बंगाल का है, और वेस्ट बंगाल इंडिया का पार्ट है, वो वेस्ट में है नहीं, बट इट इज़ नोन टू बी अ वेस्ट बंगाल। ठीक है, जब आप चीज़ों को बहुत बारीकी से समझेंगे देन यू गॉट टू नो कि वॉट एग्जैक्टली थिंग्स वॉज। तो वेस्ट बंगाल इज नॉट इन वेस्ट, बट वी कैन से दो वो बंगाल के वेस्ट में है, इसलिए उसको वेस्ट कहा गया। ईस्टर्न पार्ट ऑफ बंगाल इज पाकिस्तान में है, वेस्टर्न पार्ट ऑफ बंगाल हमारा इंडिया का पार्ट है, विच इज कैपिटल कलकत्ता। सो इंडिया बांग्लादेश का 4096.7 किलोमीटर बॉर्डर है, विच इज द लॉन्गेस्ट एंड बाउंड्री शेयर इंडिया विद इट्स नेबर्स। जितने नेबर कंट्री इंडिया के हैं हमारे पास, उनके बॉर्डर्स में हमारे पास सबसे ज़्यादा बॉर्डर्स किसके साथ, बांग्लादेश के साथ है। इंडिया बांग्लादेश लैंड बॉडी बाउंड्री अग्रीमेंट व्हाट वाज हैपन इन 2015 केम इनटू फोर्स, जिसमें कि हमने बहुत सारे डिसीजंस लिए थे इसको चेंज करने के लिए। कॉपरेशंस ऑन रिवर्स, इंडिया एंड बांग्लादेश के रिवर्स आपने देखा, वैक्सीन मैत्री प्रोग्राम वॉज लॉन्च। वैक्सीन मैत्री प्रोग्राम क्या था हमारा, वैक्सीन मैत्री प्रोग्राम हमने क्या किया था, वैक्सीन मैत्री प्रोग्राम में इसमें हमने एक दिया था बांग्लादेश और भूटान नेपाल, इन सबको हमने फ्री में वैक्सीन दी थी हमने, तो दैट वाज द वैक्सीन मैत्री प्रोग्राम। सो कॉपरेशन ऑफ रिवर्स के देखें तो इंडिया बांग्लादेश 54 कॉमन रिवर्स है हमारे, 54 जैसे इसमें आपका क्या ब्रह्मपुत्र है, कमेंट सेक्शन को बताओ ब्रह्मपुत्र रिवर्स है इसमें नहीं है, तो इसमें 54 कॉमन रिवर्स हैं। बायलेटरल ज्वाइंट रिवर्स कमीशन JRC हैज बीन वर्किंग सिंस जून 1972 टू मेंटेन अलाइजेंस बिटवीन टू कंट्रीज टू मैक्सिमम बेनिफिट फ्रॉम कॉमन रिवर्स सिस्टम। इकोनॉमिक रिलेशन क्या, बांग्लादेश इज इंडिया बिगेस्ट ट्रेड पार्टनर इन साउथर्न एशिया। इंडिया एक्सपोर्ट टू बांग्लादेश टू फाइनेंशियल ईयर 2018-19, तो ये हमें डेटा नो नीड टू रिकॉल। कॉपरेशन कनेक्टिविटी देखें, बोथ कंट्रीज हैज ज्वाइंटली इनॉग्रेटेड न्यू रिस्टोर रेलवे लिंक। अब यहाँ पे इस रेलवे लिंक का नाम याद रखना, हल्दीबाड़ी एंड चिल्हाती, वैसे लास्ट स्टेशन है इंडिया का, इंडिया बांग्लादेश के बीच में। सो हल्दीबाड़ी एंड चिल्हाती वॉज द रेलवे लिंक थ्रू इंडिया, एंड ये हल्दीबाड़ी क्या है, इंडिया का लास्ट बॉर्डर है बांग्लादेश के टाइम में, एंड चिल्हाती इज द बांग्लादेश। अग्रीड टू एन अर्ली ऑपरेशनल इन बांग्लादेश भूटान इंडिया नेपाल BBIN जो हमारा कॉरिडोर है उसको हमने अच्छे से करने के लिए हमने इसको एक्सपैंड करा था। पार्टनरशिप अगर देखें मल्टीलेटरल फोरम्स पे हमारे पास SDG गोल्स के अकॉर्डिंग, जो हमारे SDG सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है UN का, उसके अकॉर्डिंग हमने क्या किया, उस गोल को हम क्या अचीव करना चाहते हैं, आपकी बॉर्डर रिलेशनशिप अच्छी होनी चाहिए। और SAARC नेशन विच इज साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन एंड द बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव मल्टी सेक्टोरल टेक्निकल इकोनॉमिक कोऑपरेशन BIMSTEC को स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी हमने ये स्टेप लिया। नेक्स्ट फर्दर मूविंग रिसेंट डेवलपमेंट अगर हम देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे चत्तोगाम एंड मंगोला पोर्शन जो बांग्लादेश का है, मूवमेंट्स वहाँ से हमने इंडिया वहाँ से हमने इस्टेब्लिश करने की कोशिश करी।
एरियाज ऑफ कॉपरेशन जो इंडिया को करना चाहिए वहाँ पे टू कंट्रीज नीड टू फोकस ऑन प्रायोरिटी एरियाज सच एज इन्वेस्टमेंट सिक्योरिटी कनेक्टिविटी डेवलपमेंट क्रॉस बॉर्डर एनर्जी कॉपरेशन एंड बट ब्लू इकॉनमी कल्चरल इकॉनमी एंड रिजॉल्व रिफ्यूजी विच में रोहिंग्या क्राइसिस विच वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द न्यूज़पेपर. नेक्स्ट हमारा यहाँ पे द इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड स्टाफ लेवल अग्रीमेंट विद श्रीलंका. तो IMF ऑन सितंबर 1st अनाउंसमेंट स्टाफ लेवल अग्रीमेंट विद श्रीलंका मंथ्स आफ्टर द आइलैंड नाट्रॉन्स इकोनॉमिक क्राइसिस इंटेंसिफाइड बाय दिस ईयर. सो IMF एक्सटर्नल फंड फैसिलिटी इज द कंडीशनल ऑन मेनी फैक्टर्स. श्रीलंका मस्ट टेक अ सीरीज ऑफ इमीडिएट मेजर्स टू फिस्कल लैप्स. तो किसी कंट्री की जब इकॉनमी बहुत वीक हो जाती है तो आपको बोरो करना पड़ेगा पैसा. तो टू बोरोइंग मनी सो आपके पास IMF होती है. IMF आपको इसमें हेल्प करती है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड. ऑब्वियसली आपको कोई बोरो करेगा तो आपकी वहाँ पे परचेसिंग पावर देखता है कि आपकी सैलरी, जैसे एक इंसान एक दूसरे इंसान को पैसा देता है, देखता है इसकी भाई कितनी सैलरी है. फॉर एग्जाम्पल इफ समवन इज गेटिंग 20,000 rupees, आपका भाई मुझे 1,00,000 rupees किसी को चाहिए, इवन योर फ्रेंड विल डिनाई इट टू यू. उसे पता है इसकी 20,000 सैलरी नहीं दे पाएगा, ठीक है. सिमिलरली कंट्री दूसरे कंट्री पर जब IMF के पास डेटा होता है कि उस कंट्री की इकोनॉमिक कंडीशन क्या है, सो IMF पैकर्स विल मेक श्रीलंका क्रेडिट वर्दी अगेन अलाउंग द गवर्नमेंट टू बोरो वंस अगेन. बोरो करने के लिए आपके पास टर्म एंड कंडीशन होते हैं कि कब तक आपको रिटर्न करनी है, कितना आपको टैक्स पे करना है एंड ऑल, बिकॉज देर वॉज अ पोलिटिकल इनस्टेबिलिटी इन द श्रीलंका. सो IMF बेल आउट टू श्रीलंका. क्या तुम्हारा IMF अप्रूव्ड प्रिलिमिनरी अग्रीमेंट विद श्रीलंका ऑन अ 4-year $2.9 billion बेल आउट पैकेज. तो वट इज द बेल आउट पैकेज ऑफर टू श्रीलंका. इकोनॉमिक क्राइसिस जब हुई थी तो $51 billion दिया गया था एंड विच वॉज कॉज ड्यू टू वेरियस रीजन्स द ईस्टर्न बॉम्ब ब्लास्ट ऑफ अप्रैल 2019 इन चर्चेज कोलंबो. COVID-19 पेंडेमिक 2020 में हुआ, इसमें की इम्पैक्ट हुआ एक्सपोर्ट ऑफ सी रबर स्पाइसेस गारमेंट्स एंड टूरिज्म सेक्टर. इनका क्या हुआ, इनके ऊपर बहुत इंपैक्ट पड़ा कोविड के टाइम में, जिसको ये आगे रिकवर नहीं कर पाए. सो IMF पैकेज टू बी पे टू ट्रांचेस ओवर द नेक्स्ट 4 years विच इज लेस देन वॉट इंडिया प्रोवाइडेड टू श्रीलंका ओवर 4 months. द पैकेज मस्ट बी अप्रूव्ड बाय द IMF बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. नेक्स्ट फॉर द मूविंग वी कैन से एम क्या हमारा इसका, इट एम्स विल एम टू बूस्ट गवर्नमेंट रेवेन्यू. फिस्कल कंसिडरेशन को बढ़ावा देंगे इसमें, इंट्रोड्यूस न्यू प्राइसिंग ऑफ फ्यूल एंड इलेक्ट्रिसिटी. इससे रेवेन्यू सिस्टम को हम इंक्रीज करेंगे और जो वास्ट सिस्टम है उसको इंक्रीज करेंगे. एज ऑफ रिटायरमेंट को उसने क्या कर दिया, एज ऑफ रिटायरमेंट इन द गवर्नमेंट एंड सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैज बीन ब्रॉट डाउन टू द 60 to 65 फ्रॉम 65 से 60 कर दी उन्होंने और 62 कर दी, सो दैट कि हम उतने एज तक हमें कम पैसे देने पड़े. हमें वी हैव टू लुक इन केयरफुली कि IMF क्या है. इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इज द इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन दैट प्रमोट्स ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ एंड फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, इनकरेज नेशनल ट्रेड को बढ़ावा देती, रिड्यूस पावर्टी कंडीशनलिटी सेट बाय द IMF. व्हेन अ कंट्री इज बोरो फ्रॉम IMF द गवर्नमेंट अग्रीज टू एडजस्ट इट्स इकोनॉमिक पॉलिसी टू ओवरकम दिस प्रॉब्लम दैट लेड टू सीक फाइनेंशियल एड. दीज पॉलिसी एडजस्टमेंट्स आर कंडीशंस फॉर द IMF लोन्स एंड सीवियर टू इंश्योर दैट कंट्री विल बी एबल टू रीपे द IMF. मेक श्योर आपको वहाँ पे दान टाइप से नहीं मिलती है. IMF will give you to loan, you have to make sure that आपको collateral नहीं, collateral का मतलब क्या होता है, सिंपल किसी चीज़ को हम गिरवी रखते हैं उसे हम collateral कहते हैं. तो जैसे बैंक से आप लोन लेते हैं तो आपको collateral अमाउंट पे करना, collateral आपको दिखानी पड़ती है, मेरे पास 10 crore की प्रॉपर्टी है, आपको उसके ऊपर लोन मिल आप लेते हो. सिमिलरली यहाँ पे collateral की डिमांड नहीं करता कंट्री, बट आपसे एडजस्ट करता है कि आपको रीपे कब तक करेंगे, उसमें टर्म एंड कंडीशन सारी दी हुई होती है. सो नाउ हियर इज क्वेश्चंस ऑफ द डे. सो क्वेश्चंस ऑफ द डे क्या करेंगे इसमें आपको इस क्वेश्चंस को, एंड आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू कि दैट जितने भी क्वेश्चंस हैं आपको उसे आप खुद से पहले कोशिश करेंगे सॉल्व करने का, एंड ऑब्वियस दैट उसके बाद मैं इसके आंसर को डिस्कस करूंगा. सो फर्स्ट ट्राई टू सॉल्व द क्वेश्चंस आंसर. इट्स आर न्यू इनिशिएटिव द क्वेश्चंस ऑफ द डे एंड दैट एवरी डे देयर इज एन आर्टिकल वॉज. इसमें आर्टिकल क्या था हमारा कि ओवर लिवरेज्ड क्या होता है. So a company or business is said to be over-leveraged if it has an unsustainability high debt against the operating cash inflows and equity. Second option hai, an over-leveraged company would find it difficult to make interest and principal repayment to its creditors. Third one, an average leveraged company will always become bankrupt. So abhi dekho, an over-leveraged company hamesha bankrupt ho jaye ye guarantee nahi hai. Third statement seems to be very like, you know, that does not fit in this context. So obvious in that context, third को आप eliminate करेंगे तो obvious यहाँ भी third है, यहाँ भी हमारा third है. So it means either answer would be one, देखो B option one
एंड ए ऑप्शन ओनली वन. तो इधर आंसर वुड बी ए और बी. तो दोनों में वन कॉमन है, इट मीन्स द फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है आपका. सो कंपनी और बिजनेस इज सेट टू बी ओवर लिवरेज अगर उसकी अनसस्टेनेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है उस केस में. सेकेंड ऑप्शन को हमें देखना होगा. एंड ओवर लिवरेज कंपनी वुड फाइंड इट डिफिकल्ट टू मेक इंटरेस्ट एंड प्रिंसिपल रीपेमेंट्स. ऑब्वियस उनके लिए रीपेमेंट करना मुश्किल होता है. तो दोनों स्टेटमेंट सही है. तो आंसर वुड बी ए, वन एंड टू वुड बी इनकरेक्ट. सो तो यहाँ पे आपका आंसर कंपनी बिजनेस सेट विद ओवर लिवरेज इफ इट हैज अनसस्टेनेबिलिटी हाई डेट अगेंस्ट इट्स ऑपरेटिंग कैश फ्लोज इन इक्विटी. फर्दर मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग प्रीएम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. प्रीएम्बल क्या होता है? इज अ काइंड ऑफ वी कैन से जब आपका इंट्रोडक्शन ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. सो इन प्रीएम्बल विच मीन्स दैट इंट्रोडक्शन ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. तीन स्टेटमेंट दी हुई है. फर्स्ट वन, व्हेन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वॉज बींग ड्राफ्टेड द आइडियल बिहाइंड द प्रीएम्बल वॉज फर्स्ट लेड डाउन द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन. येस, अडॉप्टेड बाय द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली 1947. प्रीएम्बल इज इन्फोर्सिबल इन अ कोर्ट ऑफ लॉ. ओके, थर्ड वन, द 42nd अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन पास 1976 रिप्लेस द वर्ड सोवरीन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक विद सोवरीन सोशलिस्ट सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक. सो अगर सेकंड स्टेटमेंट देखें प्रीएम्बल इज इनफोर्सिबल इन कोर्ट ऑफ लॉ, नो, ये प्रीएम्बल इज नॉट इनफोर्सिबल इन कोर्ट ऑफ लॉ. सेकंड स्टेटमेंट को देखो, यहाँ पे ए में भी आपका सेकंड दिख रहा है आपको, सेकंड, तो ये देखो फर्स्ट एंड डी तो नहीं होगा, तो बी और सी में से कोई आंसर है. तो ऑब्वियस द स्टेटमेंट वुड बी फर्स्ट एंड थ्री. ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन हमने पास की थी एंड थर्ड वन इज इसको हमने रिप्लेस किया था 42nd कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट में. सो ऑब्वियस द आंसर विल बी हियर बी, फर्स्ट एंड थ्री होगा. प्रीएम्बल सीवियर द सर्व्स द इंट्रोडक्शन ऑफ अ टू डॉक्यूमेंट्स एंड कंटेंस इट्स बेसिक प्रिंसिपल एंड गोल्स. व्हेन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वॉज बींग ड्राफ्टेड द आइडियल्स बिहाइंड द प्रीएम्बल वर फर्स्ट लेड डाउन इन ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन. जो किसने पास की? जवाहरलाल नेहरू जी ने पास की थी, अडॉप्टेड बाय द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली. कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मतलब मीटिंग हुई थी, जितने प्रिंसिपल स्टेट्स के थे उसमें हमने उसे इलेक्ट करा था और उसको नॉमिनेट भी किया था. एडिशनली द वायलेशन ऑफ एनी प्रिंसिपल मेंशन द प्रीएम्बल, प्रीएम्बल कैन नॉट बी रीजन टू गो कॉर्ट. प्रीएम्बल इज नॉन जस्टिसिएबल, ये जस्टिसिएबल नहीं होता हमारा. हाउएवर जजमेंट्स ऑफ द कॉर्ट कैन साइट एन एडिशनल फैक्टर्स इन देयर रीजनिंग गिवन इट्स कॉन्स्टिट्यूट द स्पिरिट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. 42nd अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन पास 1976 में पास किए थे व्हेन द एमरजेंसी वॉज इन प्लेस. और तीन वर्ड को रिप्लेस किया था सोवरीन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक विद द सोवरीन सोशलिस्ट सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक. इट ऑल्सो चेंज यूनिटी ऑफ द नेशन, यूनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ द नेशन. तो 42nd अमेंडमेंट एक्ट को हमने किया था उसमें इमरजेंसी के टाइम में पास किया था और रिप्लेस किया था तीन वर्ड को सोवरीन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक और रिपब्लिक किन से? सोवरीन सोशलिस्ट सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक से. सो इन 1976 इंडिया वॉज अ सेक्युलर कंट्री. At the time of independence, India was not a secular country. At the time of constitution was framed. उस टाइम हमारा कंट्री हमारा नहीं था. लास्ट क्वेश्चन इज हियर, कंसिडर फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग कुर्की रिसेंटली सीन इन द न्यूज. कुर्की मीन्स अ अटैचमेंट ऑफ अ फार्मर्स लैंड ऑलरेडी प्लेस टू द मनी लेंडर्स इन केस ऑफ लोन डिफॉल्टर्स. कुर्की ऑर्डर्स आर एग्जीक्यूटेड अंडर सिविल प्रोसीजर कोड CPC के सेक्शन 1908 के अकॉर्डिंग. विच ऑफ द अबव स्टेटमेंट इज आर करेक्ट? कुर्की जब्ती समहाउ इज अ टर्म. तो कुर्की जो हमारा वर्ड है, इट वॉज रिसेंटली न्यूज में हमने देखा हुआ कुर्की. दिस मीन्स क्या होता है फार्मर्स लैंड के लिए, किस सेंस में से हम यूज करते हैं. समझते इसका आंसर क्या होना? सी ओ का आंसर का दोनों स्टेटमेंट सही थे हमारे पास. कुर्की मीन्स अटैचमेंट ऑफ द फार्मर्स लैंड ऑलरेडी प्लेस टू द मनी लैंडिंग इंस्टीट्यूशन और इंडिविजुअल. इन केस ऑफ लोन डिफॉल्टर्स जो होते हैं हमारे पास, उसके लिए क्या करते हैं? उसके लिए कुर्की वर्ड को यूज करते हैं. अपार्ट फ्रॉम बैंक को अगर छोड़ दें तो प्राइवेट मनी लैंडर्स जो होते हैं, प्राइवेट मनी लैंडर्स मतलब जो बीच में बिचौलिए होते हैं, आपको पैसे दे रहे होते हैं. सो प्राइवेट मनी लेंडर्स कमीशन एजेंट्स ऑल्सो गेट दीज डिक्रीज. डिक्रीज मतलब काइंड ऑफ एक ऑर्डर्स होता है. डिक्रीज विच मीन्स वी कैन से दैट ऑर्डर, गवर्नमेंट ऑर्डर्स एंड ऑर्गनाइजेशन ऑर्डर, वी कैन से डिक्री अगेंस्ट फार्मर्स फ्रॉम टाइम टू टाइम. कुर्की ऑर्डर्स टू एग्जीक्यूटेड अंडर सेक्शन 60 ऑफ सिविल प्रोसीजर कोड CPC 1908. द लैंड विच इज प्लेस्ड बाय द फार्मर टू द बैंक और मनी लैंडर्स गेट रजिस्टर्ड इन देयर नेम. इन सम केसेज द लैंड इज auction as well. The process begins after the money lenders moves court to the get kurki orders in case the farmer is unable to pay back his loan. Agar loan jo farmers lete hain hamare paas, agar wo usko nahi de pate hain, us case mein kya hota hai? Kurki ki jati hai. In kurki, attachment of farmer's land as well as his tractors can be done as per the section 60. Us case mein farmers ki jo hai hamare paas land bhi li jati hai us case mein, और उसके ट्रैक्टर जो होती है वो भी ली जाती है. सेक्शन 60 से अलाउ करता है इस चीज़ के लिए. अगर उसने डिक्री पास की कुर्की आपकी होती है, तो कुर्की में आप किसान की लैंड भी ली जाएगी और किसान के जो ट्रैक्टर्स वो भी ली जाएंगे उसमें. फॉर द
और बस लाइक ऑब्टेनिंग द अमाउंट जो आपने लोन के पैसे दिए हुए हैं उसके लिए, आपकी जो ज़मीन है वो भी ली जाएंगी और आपके पास सेक्शन 60 जो हमारे पास EPC के सेक्शन 60 जो हमारा रूल कहता है उससे आपको ट्रैक्टर को भी जब्त की जाती है। सो आई होप यू एंजॉय द क्लास गाइस। इफ़ यू हैव एनी डाउट्स अकर्स तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करें। बहुत जल्द आपको इसकी PDF भी आपको लिंक दी जाएगी सो दैट यू कैन डाउनलोड इट हियर। एंड इसमें आपके जितने भी आपकी क्लासेस हो रही हैं, यूट्यूब सेशन हो रही है, उसमें आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यहाँ पे दिख जाएंगी आपको लिंक, उसमें आपको जितने भी अभी तक की क्लासेस हुई हैं उसको प्लेलिस्ट में आप उसे देख सकते हो। आई होप यू एंजॉय द क्लास। कोई डाउट्स होता है इसमें बच्चे आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, आई विल गिव इट रिप्लाई टू यू। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब। बाय बाय एंड टेक केयर।